ये पोर्श की पैनामेरा। तो ये क्या है? थोड़ा सा गौर से देखें तो ये थोड़ी सी नॉर्मल पोर्श से थोड़ी डिफरेंट है, क्योंकि ये 4 दरवाज़े वाली गाड़ी है और ये पोर्श की पहली 4 दरवाज़े वाली गाड़ी है। तो उन्होंने इसको सेम वही पोर्श का स्टाइल दे के 4 दरवाज़े लगा के थोड़ा सा लंबा करके गाड़ी बना दी है। थोड़ी सी बदसूरत सी है, मगर अब जो नया मॉडल है इसका वो इससे थोड़ा बेहतर है। ये पहला मॉडल है बिल्कुल इसका, ये चंद साल पुराना है। अगर अभी मेरे सामने यही है तो मैं इसी को ही दिखाया था आपको। तो इसमें मुख्तलिफ इंजन हैं, एक 6 सिलेंडर वाला है, एक 8 सिलेंडर वाला भी है। इसमें मुख्तलिफ स्पोर्ट वर्जन आते हैं, एक्सक्लूसिव वर्जन भी आते हैं। आपको अंदर से दिखाया था। इंटीरियर इसका बहुत अच्छा है। ये टर्बो एडिशन है तो ये सबसे ज़्यादा पावरफुल वाला है। ओके, अगर इनसाइड से हम देखते हैं तो यहाँ पे सब बटन्स भरे हुए हैं। तो कार्बन फाइबर भी है यहाँ पे। पीडी का वो जो गियर बॉक्स है वो है यहाँ पे, उसका लोगो लगा हुआ है। अच्छा, डायल्स वही पुराने ज़माने के पोर्च के दिए हुए हैं और यहाँ पे स्क्रीन भी दी हुई है एलसीडी की। तो यहाँ पे बटन्स भी दिए हुए हैं स्टीयरिंग व्हील पे। अच्छा, सिर्फ इसका एक इशू है कि क्योंकि ये स्पोर्ट्स कार का शेप दिया हुआ है इसमें, तो पीछे वालों को जो लोग हैं उनके लिए हेड स्पेस थोड़ी कम है। दिखाया था ज़रा देखना कि छत थोड़ी सी नीचे की तरफ आ रही है तो पीछे वालों को, अगर कोई बहुत लंबा हाइट वाला है तो उसको मुश्किल होगी बैठने में। तो पीछे वालों के लिए भी अलग कंट्रोल्स दिए हुए हैं सारे एसी के, और सारे सीट के कंट्रोल्स सब दिए हुए हैं यहाँ पे। तो ये आराम से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। आर्म रेस्ट भी दिया हुआ है। 4 लोग बैठ सकते हैं इसमें, 5वां मुश्किल से आ सकता है शायद घुस के। लोग तो इस गाड़ी को बहुत बदसूरत कहते हैं, मगर मुझे ये इतनी ज़्यादा बदसूरत नहीं लगती जितनी लोग कहते हैं। पीछे से हाँ ये जीप बिल्कुल बहुत ही नॉन स्पोर्टी शेप है, मगर मुझे ये पसंद है कि ये थोड़ी बड़ी गाड़ी है तो उसके जो है ना वो एक प्रेजेंस है। और ये अगर अच्छी तरह हल्की सी मॉडिफाई की हुई हो ना तो ये बहुत अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत पसंद है ये, खासकर उसका नया मॉडल ज़्यादा अच्छा है। वो भी अगर मुझे मिलेगी इंशाल्लाह उसका भी वीडियो बनाऊँगा। तो मैं यहाँ आया हुआ हूँ ये VIP मोटर्स में। बहुत सारी गाड़ियाँ यहाँ पे, जैसे ये एक DB9 है पुरानी, ये खूबसूरत गाड़ी है। इसकी मैं खैर अलग वीडियो बनाऊँगा। तो मेरे चैनल पे देखते रहिएगा, मुख्तलिफ वीडियोज़ हैं मैंने डालते रहता हूँ मैं। तो वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।